मेरी समझ में आ रही जो बालक मेरे हैं कौन गए जैसे है कैसे गए सारे। जी देखो कैसी औलाद पैदा हुई है बताओ। मेरी समझ में आ रही है मेरे घर में पैदा होने सबरी शांति और सबरी अशांति सब आग दे दी समझ में सास में। भैया मैं भाग जाऊँ यहाँ से। बताओ जो बालक है ये मचा रहे। खाओ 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 छोड़ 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 छोड़। मेरी समझ में आ रही है स्कूल वाली गलती है कहीं मेरी गलती है। रोहित मैं तुम्हारे बिना रह नहीं पाऊंगी। प्लीज तुम स्कूल में अपना एडमिशन करा लो मेरे वाले में। हाँ मेरे वाले एडमिशन करा लो। दोनों साथ ही पढ़ा करेंगे साथ ही चले करेंगे और साथ ही आ करेंगे और खेल करेंगे। हाँ मेरे स्कूल में करा लो।